तो हेलो दोस्तों, वेलकम। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। बैंक इंस्टीट्यूट ऑफ रूरल डेवलपमेंट की तरफ से निकल के आ चुका है, पोस्ट नेम है कॉर्पोरेटिव डेवलपमेंट ऑफिसर। ठीक है दोस्तों, और लेवल 1 लेवल 2 का पोस्ट है, वैकेंसी है। आपको एप्लीकेशन मोड ईमेल के थ्रू करना है। लास्ट डेट 12 जुलाई। ठीक है, और ईमेल आईडी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट में बता देना, मैं कमेंट में बता दूंगा। नहीं तो आप टेलीग्राम में मिल जाएगा, और टेलीग्राम में मेरा फुल नोटिफिकेशन दे के रखा है, उधर में आप चेक कर लेना। ठीक है, मैंने फीस सैलरी सब कुछ बता के रखा है। ठीक है, शॉर्टली समझा के रखा है मैंने आपको। तो टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।